what's up everybody and welcome back to my channel, and it feels so good here talking to you guys, having a one-on-one. And I know it's been really long. Mumbai vlog last I think uske baad I had no reason to upload a vlog. I was busy with my work, my studies and my music. So abhi main music video hi record kar raha hu Instagram ke liye, and I just thought ki abhi hi vlog shuru kar dun. And to check that music video out, you can follow me on Instagram, Anurag Kumar music, yahan pe naam aa raha hoga. And with that, let's start the vlog. So as I told you in the last music video which I did, most kaise hua, and usme maine bola tha ki apni musical journey aap logo se share karunga, kaise YouTube start hua, kaise mainly music start hua tha. So and इसी के साथ साथ मेरी पिछली वीडियोज एक जो बहुत पहले डाली थी, when I didn't even start YouTube to you know be as a career or as a passion, बस एक था कि हाँ एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जिससे वीडियोज आनी है, तो उसकी भी कुछ क्लिपिंग्स आपको दिखाऊंगा. So stay tuned and keep watching the vlog. Here we go. Thank you so much for joining me in this video, and before starting the video I really want to say thank you so much for 1k subscribers, and jinhone abhi tak subscribe nahi kiya hai kar do. 27th April se pehle surprise me, jo mereko jante hain they know 27th April ko kya hai, jo nahi jante isme birthday and yaar quarantine ke time mein tumhare liye itni videos bana raha hu, to ek subscriber banta hai, jaldi se subscribe. So hit the subscribe button and surprise me 27th April ko kitne subscribers hote hain, and then I will be doing something special on my birthday also, depending ki kya scene chalta hai quarantine aur mein. So stay safe and I really pray that you're staying at home. Yaar is time pe bahar jana koi bhagri ka kaam nahi hai, galiyan aur khaoge logo se. So stay at home and stay safe, and let's start the video. Got some photographs, and school ke time pe photos hi zyada available hoti thi. I was starting with the photos when I started in the classical music. Photos aapko yahan pe dikhti rahengi. This was a photo where I am playing the harmonium, and this was the first instrument I started playing. Big thanks to my music teacher, that she has literally seen me grow in music from A to Z, jo bhi unhone mujhe sikhaya. So big thanks to her. And from this to this, तो जो लोग ये सोच रहे कि मैंने गिटार का बजाना शुरू किया था, गिटार मैंने बजाना शुरू किया था 8th स्टैंडर्ड में, एंड आई एम रियली ग्लैड कि मैंने 8th स्टैंडर्ड उस परफेक्ट टाइम पे मैंने गिटार सीख लिया. बस उसके बाद एग्जाम्स अराउंड होते हैं 10th एंड 12th के मेजर, उससे पहले म्यूजिक इतनी नॉलेज नहीं थी. तो सो फ्रॉम माई पर्सनल ओपिनियन 8th और 9th क्लास बेस्ट टाइम है गिटार सीखने का. यू वॉन्ट इमेजिन, माई फर्स्ट वीडियो ऑन यूट्यूब वॉज अपलोडेड अराउंड नवम्बर 2011. And that was shot from a Nokia phone. Exactly. Imagine like being a kid जिसको YouTube का कुछ भी नहीं पता था, and I had no clue कि YouTube can be a career platform or a platform where the person can earn money. But YouTube पे I had no expectation. मेरे को था बस डालनी है, share कर दूंगा, देखी जाएगी. So record from a Nokia phone, the song was तुम हूँ, and I was expecting चल यार 50-60 लोग 100 लोग देख लेंगे. वीडियो की क्वालिटी मैं आपको यहाँ दिखाऊंगा, वीडियो की क्वालिटी कुछ भी नहीं थी, मतलब I am not visible in that video, and still that video was able to grab 900 views. Which I just used to go home in school functions hote the, and usme usme khush hota tha ki school mein functions ho rahe hain, I am getting the chance to perform with the seniors jinko main I used to look up to them. Unke sath I used to perform, and tab main gaata nahi tha, tab I just used to play the guitar. So I used to feel shy at that time coming in front of camera and recording the videos. The bachcha bhi tha, maine itni knowledge thi nahi. So what I did was I took a photo, I added text and I added my song over it, and that the first one was Kabhi Jo Badal Barse, which bagged 1000 views in 4 days, 4 or 5 days, and that was an eye opener ki okay, this thing is going good. But yet again koi knowledge nahi thi kaise work karta hai, monetization kaise work karti hai, how people are using YouTube as a career option, because mereko tha ki yaar nahi hai career to ho nahi sakta. धीरे धीरे करते करते देयर केम अ टाइम व्हेन आई परफॉर्म लाइव इन स्कूल फॉर द फर्स्ट टाइम विद द गिटार. लाइक क्लासिकल में तो मैं करता रहता था, बट मी एंड माय फ्रेंड अभिषेक वाज ऑन ड्रम्स, एंड इट वाज एक्सप्रेशंस, जिन माता जाकर वालों को पता होगा जो देखें, बट जिनको नहीं पता, दैट वाज एन इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन जिसमें सारे स्कूल्स के बच्चे आते थे, एंड ड्यूरिंग बिफोर जस्ट बिफोर द रिजल्ट देयर यूज्ड टू बी अ फिलर परफॉर्मेंस, एंड ऑडिटोरियम जैम पैक होता था, एंड दैट वॉज द टाइम इन माई 11th स्टैंडर्ड व्हेन आई परफॉर्म फॉर द फर्स्ट टाइम, एंड द अमाउंट ऑफ लव आई गॉट फॉर दैट परफॉर्मेंस आपको ये देखो. So
सब कुछ ऐसे ही चलता रहा, मैं यूट्यूब पे वीडियोज डालता रहा, लाइक परफॉर्मेंसेस करता रहा, एंड यूट्यूब पे 1000 कभी 900-800 व्यूज आते थे, एंड आई वाज हैप्पी एट दैट टाइम कि बहुत अच्छे व्यूज आ रहे हैं. सो बट देयर केम वन वीडियो विच आई वॉज ओरिजिनली रिकॉर्डिंग फॉर फेसबुक की चल डाल देते हैं, एंड मुझे नहीं पता क्यों क्या दिमाग में आया, रिकॉर्डेड दैट ऑन यूट्यूब एंड दैट वीडियो बैक 10,000 व्यूज, एंड माई वीडियो के लिए इतना एप्रिसिएशन आया, 300-400 लाइक्स आ गए, 10,000 व्यूज आ गए, एंड इतने कमेंट्स आए. तो दैट वीडियो वॉज नन अदर देन दर्शन रावल स्मैशअप, क्योंकि दर्शन रावल वॉज एट पीक एट दैट टाइम, एंड मेरा पर्सनल फेवरेट तब भी था और अभी भी है. सो दैट मैशअप चेंज माई लाइफ टूवर्ड्स द म्यूजिक प्रोफेशन, एंड आई स्टार्टेड टेकिंग यूट्यूब सीरियसली. बट देर वॉज वन कैच इन दिस, बिकॉज मेरी 12th थी, आई वॉज नॉट एबल टू गिव मच टाइम इन द फ्यूचर. सो एज आई सेड, इट वॉज माई 12th एंड आई वॉज नॉट एबल टू अपलोड मच कंटेंट ऑन यूट्यूब. लाइक आई वॉज गेटिंग स्टेबल व्यूज, बट वो एक ड्यूरेशन का गैप आने की वजह से व्हेन आई स्टार्टेड अपलोडिंग अगेन आफ्टर माई 12th, व्यूज बहुत गिर गए थे. लाइक वेयर आई यूज टू गेट 3,000, 4,000 और मे बी 10,000 व्यूज, they dropped to 300 or 400 views. This thing showed me how much consistency is important on YouTube. Like people will keep watching your videos till you upload, gap aa jayega, they'll start watching someone else. To sabko agar jinko lag raha hai ki bhai kya life thi, performance kar rahe hote hain, log hoot karte hain, cheering karte hain, maza aata hai, sab cheezon ka ek acha phase bhi hota hai, ek bura phase bhi hota hai, bure phase ki main baat nahi karna chahta. So whatever happened in school happened, and then we will be switching to college. तो भैया इतना स्कूल लाइफ में उठने के बाद एक बंदा एक्सपेक्टेशन कॉलेज में लेके जाता है कि हाँ कॉलेज में घुसेगा तो कोई ना कोई नोन दिख जाएगा या इतना कुछ प्लेटफॉर्म मिल जाएगा कि हाँ यहाँ पे भी परफॉर्म कर सकूँ. स्कूल में क्या होता है कि व्हेन यू परफॉर्म यू मेक योर स्टैंडर्ड कि हाँ ये बंदा परफॉर्म कर लेगा. कॉलेज में नो वन गिव्स अ, तो आई हैव अ बिग टास्क टू डू कि मेरे को अपना एक मार्क बनाना था कि हाँ देयर इज़ अ गाय हु परफॉर्म्स एंड ही वॉन्ट्स टू परफॉर्म. तो डिफरेंट सोसाइटीज़ होती हैं कॉलेज में, सबको पता है, एंड मोस्ट ऑफ यू नो मी फ्रॉम कॉलेज. तो इतना मैं वीडियो को एक्सपैंड नहीं करना चाहूँगा. सो आई गॉट इनटू म्यूजिक सोसाइटी, आई बिकेम अ वीपी सेकंड ईयर में. आई लेफ्ट द सोसाइटी बिकॉज ऑफ सम रीजंस, एंड आई स्टार्टेड परफॉर्मिंग इन ऑन एन इंडिविजुअल बेसिस. लाइक डिफरेंट सोसाइटीज़ के मैं फिल्म परफॉर्मेंसेज कर दी, या कोई कॉलेज में इवेंट होता था तो तब कर दिया परफॉर्म. एंड इसी के साथ साथ आई यूज टू परफॉर्म इन कैफेज ड्यूरिंग माय सेकंड. यू आर प्लानिंग टू डू समथिंग रिगार्डिंग दैट कि हाँ परफॉर्म करते हैं नहीं करते हैं, हिच कर रहे हो, डोंट हिच, जस्ट गो फॉर इट. एक परफॉर्मेंस बुरी होगी, मेरी भी हुई थी, आगे भी बताऊँगा, दिखाऊंगा मैं आपको लिटरली वे मैं वॉइस क्रैक. सो एक परफॉर्मेंस गलत होगी, दूसरी को इन्जॉय करेगा, थर्ड को इन्जॉय करेगा, फोर्थ फिर खराब होगी, बट हर एक खराब परफॉर्मेंस यू लर्न समथिंग कि हाँ आप कितना स्टेज पर कॉन्फिडेंटली उसको कवर अप कर पाते हो, उसको कितना अच्छे से मोल्ड करके यू कैन गेट बैक टू द परफॉर्मेंस. लाइव परफॉर्मेंसेज का यहाँ पे आ रहा होगा टैग, यू कैन क्लिक एंड वॉच ऑल माई लाइव परफॉर्मेंसेज. मेरे को वीडियो लंबी नहीं करनी है. सो डू लेट मी नो इफ यू वॉन्ट मी टू मेक मोर सच वीडियोज, बिकॉज एक वीडियो में इतना कुछ नहीं बता सकता. एंड स्कूल एंड हाउ आई स्टार्टेड यूट्यूब पे मैंने इतना फोकस इसलिए क्योंकि दैट्स अ पार्ट ऑफ माई लाइफ विच वॉज वे बिफोर ऑल ऑफ दिस हैपेंड, लाइक गेटिंग मोर व्यूज और मोर पीपल गेटिंग टू नो मी. सो यू वॉन्ट मी टू मेक मोर सच कंटेंट, डू लीव अ कमेंट डाउन बिलो एंड डू लाइक दिस वीडियो सो आई गेट टू नो यू आर लाइकिंग वॉट आई एम डूइंग. बट देर इज वन परफॉर्मेंस जो मैंने अभी तक अपलोड नहीं करी थी यूट्यूब पे, दैट्स माई फेसबुक पेज अनुराग कुमार नाम की पेज है. रीजन आई अपलोडेड इट देयर वॉज माई वॉइस क्रैक सिंगिंग लाइव ऑन स्टेज, एंड या दैट हैपन्स. So, but the good thing in this was the audience was still singing and they were still enjoying what I was doing, and that means a lot to an artist. वीडियो इज अबाउट, देखो यार अब जब बहुत सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में,
I'm not just talking about music or co-curricular, किसी भी field में जाओ तो सबके ideas mix and match होते हैं, कहीं पे fights होती हैं, कहीं पे miscommunication होता है, misunderstandings होती हैं. So, and ये बहुत छोटी problems हैं, trust me, मैं अभी इस video में कुछ भी express नहीं कर रहा, किसी भी चीज़ के बारे में mention नहीं कर रहा जो जो हुआ school और college में. But nevertheless, the passion which you have inside you, वो कभी मरना नहीं चाहिए. At present, I'm managing music with my job, with my studies which I'm doing currently. तो सब कुछ manage हो सकता है. Trust me, मैं अपने एक live example से दे रहा हूँ, सब कुछ manage हो सकता है. मैं बहुत लोगों के reason सुनता हूँ कि time नहीं मिल पा रहा, job से थक जाते हैं. And I know मैं बहुत ही अभी like छोटे stage पर हूँ कि मैं ऐसे like बहुत बड़े claims दूँ, like इतनी बड़ी बातें करूँ. But initially when I'm growing, I also want कि जो जो मेरा content 1000 में से 500 लोगों को देख लूँ, 500 में से कम अगर 100-150 लोगों के mind भी थोड़ा positive direction में influence कर पाऊँ तो that will mean a lot to me. So with that said, thank you so much for watching this video. Do leave a like if you liked any segment of this video. Leave your comments कि क्या आपको feel हुआ, what you want more from me, आगे क्या क्या content बनाऊँ. So thumbs up if you like it, subscribe if you loved it and जल्दी से बढ़ाओ subscribers. 27th April तक मेरे को surprise चाहिए, okay? This was a really tough experiment I did क्योंकि मैंने कभी इतना कैमरा में नहीं बोला है. Vlogs में भी I have something to show but अभी घर बैठे हैं and घर बैठे बैठे मैंने इस पूरी vlog में आप लोगों से बात करी है. I have shown my two side, क्या था, क्या है और क्या चल रहा है. So yeah, do subscribe, do share this video as soon as possible. Keep smiling, stay safe, stay happy and take care. घर पे रहो, सुरक्षित रहो. साधारण हो. बाय बाय.